अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे ड्रम स्टिक और समोसे। चिकन को बॉयल करेंगे और आलू भी बॉयल करेंगे। फिर आलू को मैश कर लेंगे और चिकन को हड्डियाँ चिकन को मैश करके मिक्स कर लेंगे। उसमें हरा धनिया, हरी मिर्च और ड्राई मसाले डालेंगे और एक स्टिक पर इसे बना लेंगे। अब कॉर्नफ्लोर का आटा बेल कर इसको 2 हिस्सों में काटेंगे और 1 स्पून भरकर डालकर और फिल कर लेंगे। ऐसे सिंपल से समोसे बन जाएंगे। इस तरह भी अच्छे लगते हैं समोसे। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रमज़ान में ये तो रोज़ ही बनते हैं। आप सबको मेरी तरफ से रमज़ान मुबारक। कढ़ाई में ऑयल डालेंगे और कॉर्नफ्लोर घोलकर उसमें डिप करके ड्रम स्टिक और फ्राई करेंगे। अच्छे से गोल्डन हो जाए तो फिर निकालेंगे। मीडियम हाई पर फ्राई करेंगे। आलू बॉयल है, चिकन भी बॉयल है और समोसे भी फ्राई कर लेंगे। बहुत अच्छे, बहुत क्रिस्पी बनते हैं। आप भी ज़रूर बनाइएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।